ट्रेन में सफर करते समय पटरी किनारे लगे इस एल्युमिनियम बॉक्स को तो आपने जरूर देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है ये बॉक्स पटरी किनारे क्यों लगाए जाते हैं और इसका काम क्या होता है। दरअसल दोस्तों, रेलवे ट्रैक किनारे लगे इस बॉक्स को एक्सल काउंटर बॉक्स कहा जाता है और इसे हर 3 से 5 किलोमीटर के दायरे में लगाया जाता है। बता दें, इसके अंदर एक ऐसी डिवाइस लगी होती है जो सीधे ट्रेन की पटरियों से जुड़ी होती है, जो ट्रेन के पहियों में लगे एक्सल को गिनता है और ये हर 5 किलोमीटर के बाद ट्रेन के एक्सल को गिनता है, जिससे ये पता लगाया जा सके कि जितने पहियों के साथ ट्रेन स्टेशन से निकली थी आगे भी उतने पहिए हैं कि नहीं। वहीं अगर ट्रेन में कोई हादसा हो जाता है या कोई बोगी पीछे छूट जाती है तो ये डिवाइस गिनती करके तुरंत रेलवे को इन्फॉर्म कर देता है। तो अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।